Welcome back to my channel, Doctor for All, with Dr. Rakshinda. Hope you all are doing good. Belching, burping, dakari lena, ya medical term में जिसे कहा जाता है एरोफेजी, एक बहुत ही common problem है जो मैं अपने daily practice में देखती रहती हूँ. Today I'll be sharing with you some simple lifestyle changes and tips to take care or solve this problem. So let's begin. First important thing, belching जो होती है या burping जिसे कहा जाता है is because of swallowing lot of air. Like हम air काफी swallow करते हैं and because of that we start burping or belching. तो क्या होता है कि there are many factors because of which we swallow lot of air. I'll just be sharing with you. First important factor is when you're smoking. Like smokers ko ye problem bahut hota hai because when you're smoking you swallow a lot of air. So you have to omit totally smoking. Smoking totally aapko band karna hai. क्या होता है कि हम लोग जब चाय पीते हैं, when you are sipping your tea, तो आप जब sip कर रहे हैं, तो उसमें you are swallowing a lot of air, so you have to avoid that habit, you know, कि आप sipping your tea, like चुस्की लेके जो कहा जाता है चाय पीना, तो उसमें you swallow a lot of air, when you are drinking with straws, तो उसमें you swallow a lot of air, तो वो habit आपको omit करनी है या avoid करनी है. Tobacco chewing जो लोग करते हैं या पान खाते हैं तो उसमें भी they swallow a lot of air, तो you have to omit that habit. Another thing is aerated drinks या जो carbonated drinks होते हैं उसमें there is lot of air, तो when you are drinking it you swallow a lot of air, तो उसके वजह से भी ये problem होता है, तो you have to omit like aerated drinks को आपको बंद करना है, जो carbonated drinks हैं, जो colas हैं, pepsis हैं, तो you have to totally omit it if you are suffering from this problem. The next important tip is आपको क्या करना. This is a very important point. You know, usually patients ये follow नहीं करते हैं and then they go on suffering from this problem. क्या होता है कि जब हम belch करते हैं या burping करते हैं तो हम मुंह खोलते हैं and we open our mouth wide and then we burp, right? But what you have to do is you have to close your mouth tightly. Like आपको एकदम दांत बंद करके या handkerchief मुंह में रख के tightly अपना mouth close करना है and then you have to belch या डकार लेना है आपको. क्या होता है कि जब हम मुंह खोल के डकार लेते हैं तो we swallow a lot of air inside. थोड़ी तो निकल जाती है air जो भी रहती है लेकिन बहुत सारी air अंदर जाती भी है. तो you have to tightly close your mouth while you are belching. Initially क्या होता है कि बहुत difficult लगता है patients को because you are used to it. But slowly, slowly, अगर आप ये practice follow करने लगेंगे, ये habit follow करेंगे, तो आपका problem definitely solve हो जाएगा, ये air swallowing और air burping का. See to it कि कभी भी आपको जब भी हो रहे हैं ये problem डकारों का, तो you just tightly close your mouth and you belch. उसके पीछे क्या मकसद है कि हम चाहते हैं कि ज़्यादा air अंदर swallow नहीं हो. ओपन करेंगे माउथ आप तो उसमें ज्यादा एयर स्वॉलो होगी. पेशेंट को इनिशियली वो मुश्किल भी लगता है. ही इज नॉट कंफर्टेबल ना. पेशेंट्स को कंफर्टेबल नहीं लगता है बिकॉज दे आर यूज टू इट. बट एक बार ये करने लगेंगे तो वो जो एक विशियस साइकिल है, यू नो, योर ओपनिंग योर माउथ, योर बेल्चिंग एंड वो साइकिल कंटिन्यू होती जाती है. तो जस्ट टाइटली यू हैव टू क्लोज योर माउथ वाइल यू आर बेल्चिंग और बर्पिंग या डकार आप ले रहे हैं तो. ठीक है, अगर कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट फूड्स हैं, लाइक सर्टेन फूड्स जिससे आपको ऐसा लगता है कि मुझे बेल्चिंग हो रही है या डकारें आती हैं, जैसे कि बीन्स है, किसी को मटर से होता है, किसी को दालों से होता है, पल्सेस से होता है, तो यू अवॉइड दोज फूड्स. लाइक कैबेज से किसी को होता है, कॉलीफ्लावर से अगर होता है, फूल गोभी है, या मिल्क के प्रोडक्ट्स हैं, तो आप वो प्रोडक्ट्स अवॉइड ही करिए अगर आपको ऐसा लग रहा है वो खाने या पीने से हमको बेल्चिंग का या डकारों का प्रॉब्लम ज्यादा हो रहा है. ईट योर फूड स्लोली, च्यू योर फूड प्रॉपरली, बैठ के आराम से खाइए. व्हेन यू आर स्ट्रेस्ड आउट तभी भी आपको ये प्रॉब्लम होगा अगर आप जल्दी जल्दी खा रहे हैं तो सी टू इट के स्ट्रेस लेवल्स आपके कम हो. प्रॉपरली फूड को चबाइए, स्लोली बैठ के चबाइए. भागते भागते खाना है या जल्दी जल्दी खाना है, व्हेन यू आर ऑन द रन, वैसा आपको नहीं करना है.
ओवर ईटिंग करने से भी ये प्रॉब्लम होता है. तो यू सी टू इट कि आपकी जितनी भूख हो उससे थोड़ा सा आप कम खाएं, या व्हेन यू आर टॉकिंग व्हाइल यू आर ईटिंग, लाइक बहुत सारे बहुत बात करते हैं तो यू अवॉइड दैट, लाइक बात कम करिए खाते टाइम पे, तो यू विल नॉट स्वॉलो अ लॉट ऑफ एयर. ठीक है, सो दैट्स ऑल, लाइक दीज सिंपल लाइफस्टाइल चेंजेस आप करेंगे तो ये प्रॉब्लम काफी हद तक आपका सॉल्व हो जाएगा. और अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग इज यू कैन ड्रिंक वाटर हाफ एन आवर टू 1 आवर आफ्टर मील्स. लाइक आप देखिए कि खाने के साथ साथ आप पानी नहीं पीते जाए तो यू विल स्वॉलो अ लॉट ऑफ एयर. तो 1 घंटा आधा घंटे का गैप रखिए, उसके बाद पानी पीजिए. खाना खाने के बाद आप क्या कर सकते हैं कि फेनल सीड्स या सौंफ चबाइए, च्यू करिए, उससे ये बेल्चिंग का प्रॉब्लम कम हो जाता है. यू कैन ड्रिंक कैमोमाइल टी आफ्टर मील्स, इट्स अवेलेबल इन द मार्केट. या जिंजर टी बना के आप पी सकते हैं. जिंजर को पानी में बॉईल करिए और रिड्यूस करिए वो पानी आप पी लीजिए खाने के बाद, उससे ये प्रॉब्लम जो है बेल्चिंग और बर्पिंग का बहुत हद तक कम हो जाएगा. ठीक है, और एक और चीज आप कर सकते हैं कि इनो मिलता है, अ टीस्पून ऑफ इनो, यू कैन पुट इट इन, मिक्स इट इन 1 कप ऑफ वाटर एंड आफ्टर मील्स यू ड्रिंक इट, तो उससे भी ये बेल्चिंग और बर्पिंग का प्रॉब्लम काफी हद तक कम हो जाएगा. दैट्स ऑल फॉर टुडे. अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज उसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा. हाँ, वो बेल आइकन जरूर हिट कर दीजिएगा. सी यू अगेन इन माय नेक्स्ट वीडियो. टिल देन यू टेक वेरी गुड केयर ऑफ योर हेल्थ, बिकॉज हेल्थ इज वेल्थ. बाय बाय.